टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ सैमसंग गैलेक्सी S9 प्लस मोबाइल, जो कि पूरा ऑन है मोबाइल, लेकिन इसका जो डिस्प्ले है वो नहीं शो कर रहा है, नहीं आ रहा है। उसका डिस्प्ले चला गया है। पूरा कर्व मोबाइल है, अभी ऑन नहीं हो रहा है फ़ोन, डिस्प्ले शो नहीं कर रहा है। फ़ोन इनकमिंग आउटगोइंग सब चालू है। अभी हम चार्ज लगा के देखेंगे तो इसका जो लाइटिंग का इंडिकेटर है वो अभी शो करेगा, लेकिन उसका LCD नहीं आएगा, नहीं तो लाइटिंग आएगा, नहीं तो ग्राफिक्स आएगा, कुछ भी नहीं आता इसमें। तो आज हम इसको देखेंगे कि ये पूरा कर्व मोबाइल है। देखिए, LCD पूरा कर्व है और बैक ग्लास भी पूरा इसका जो है वो कर्व आ रहा है, पूरा ग्लास में बनाया हुआ है पूरा मोबाइल। तो आज हम इसका ग्लास रिमूव करेंगे और मोबाइल पूरा डिसेंबली करेंगे। उसके बाद उसका कॉम्बो रिमूव करेंगे। कैसे होता है इसका कॉम्बो रिमूव, चलिए देखते हैं। फ्रेम के साथ जुड़ा हुआ कॉम्बो, इसको हम अलग करेंगे फ्रेम से। तो उसके लिए वैक्यूम मशीन से हम थोड़ा हीटिंग कर लेंगे इसको। देखिए कितना कर्व मोबाइल है, बहुत ही कर्व दिया हुआ है। बहुत ही केयरफुली उसको अलग करेंगे ताकि कोई भी पार्ट्स डैमेज ना हो, कॉम्बो डैमेज ना हो।
अलग हो गया है फ्रेम से कॉम्बो। बहुत ही स्लिमेस्ट कॉम्बो दिया हुआ है इसमें। कॉर्मिंग गोरिल्ला ग्लास के साथ है जो अनब्रेकेबल है और डस्ट प्रूफ है। एकदम स्लिमेस्ट पूरा राउंड शेप में कॉम्बो है इसका, देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं कमरान और स्वागत करता हूँ मेरे YouTube चैनल एक्साइटिंग जर्नी पे। हाँ दोस्तों, कैसा लगा है मेरा नया वीडियो? आप मुझे कमेंट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में कि आपको कौन से मॉडल का सॉल्यूशन जानना है।